अबे कालू भाई मुझे 2 किलो आम दे दे यार। अरे हट तू जल्दी से, मेरे को जल्दी घर पे जाना। अबे यार ये क्या कर रहा था कम के। अरे कुछ नहीं, मेरे को जल्दी से जाना। ले रुक, तेरी ऐसी की तैसी, ये ले तेरे 2 किलो आम तोल दिए मैंने, ले पैसे दे, निकाल आम। अबे भाई ये क्या, तुमने 2 किलो आम के सिर्फ 2 ही आम तोले? अरे ऐसा ही चलता है, ले कोई नहीं, अचार दे दे 2 किलो मेरे को, ये 2 डब्बे दोनों दे दे। अरे रुक पिंटू, मैं चेक करता हूँ इनको, ये खराब तो नहीं आजकल ऐसे ही आ रहा ना, मैं इनको खा के टेस्ट करता हूँ। अबे कालू साले, तू ही यही खा जाएगा तो मैं क्या ले जाऊंगा, तू पैसे तो पूरे लेते हैं। अरे रुक जा पिंटू, देखना तो ही पड़ेगा ना, कल तू वापस आ जाएगा खराब होने तो मैं देख लेता हूँ। अरे रुक जा, अच्छे चक्के देखने दे। अरे सही है, चल तू पैक कर ले। अरे कालू भाई की ईमानदारी के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब तो बनता है ना भाई।